हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बेहतर होंगे। आज हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो है सेंटी टॉयज की तरफ से एक ट्रैक्टर, और आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे इसका एमआरपी वगैरह। तो चलिए इसको हम फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। ट्रैक्टर का फर्स्ट लुक देखें तो वो हमें काफ़ी शानदार लगा, लेकिन एक बात बताना चाहेंगे आपको हम कि ट्रैक्टर का जो साइज़ है वो बिल्कुल ही मिनी साइज़ है। हो सकता है जब आप इसे ऑनलाइन खरीदने जाएं तो ये आपको साइज में थोड़ा सा बड़ा लग रहा हो, लेकिन एक्चुअल में इसका साइज ये है। तो सोच समझ कर ही खरीदिएगा। और अगर फ्रेंड्स बात करें लुक की, तो लुक इसका काफ़ी शानदार है। ये जो HMT ट्रैक्टर आता है उसी का एक रियलिस्टिक मॉडल बनाने की कोशिश की गई है, और ट्रैक्टर पर लिखा गया है HNT। फ्रंट से देख सकते हैं आप, बैक साइड से देख सकते हैं। ये इसकी ट्रॉली है, ट्रॉली काफ़ी शानदार है, और ट्रॉली को आप चाहें तो हुक को आगे की तरफ खींच के अलग भी कर सकते हैं। ये देखिए हो गई ट्रॉली अलग। और वापस अगर इसको लगाना है ट्रॉली को तो इस हुक के अंदर डालेंगे और बटन को पीछे की तरफ खींच देंगे, और ये हो गई आपकी ट्रॉली लॉक। और बात करें ट्रॉली की, तो ट्रॉली को आप बैक साइड से खोल सकते हैं। आप ट्रॉली पर देख पाएंगे लिखा हुआ है ओपन, और ट्रॉली को आप इस हुक को ऊपर की तरफ सरकाएं और लीजिए हो गई ओपन। तो आपके छोटे बच्चों के लिए एक परफेक्ट गिफ्ट ये हो सकता है। तो आपके छोटे बच्चों के लिए ये एक परफेक्ट गिफ्ट हो सकता है। वापस से ट्रॉली को लॉक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स अगर ट्रैक्टर के टायर की बात करें तो ट्रैक्टर के टायर काफ़ी शानदार रहने वाले हैं। देखिए आप टायर को रिम से अलग कर सकते हैं, जो आगे के टायर हैं उनको भी आप अलग कर सकते हैं। बात करें ट्रॉली के टायर की तो उनको भी आप अलग कर सकते हैं। ये देखिए, जबकि जो नॉर्मल टॉयज होते हैं उनके अंदर ये चीज़ें इतनी रियलिस्टिक नहीं मिलती हैं। अब देखिए हम आपको दिखाते हैं, ये इसको आप अलग कर ही नहीं सकते क्योंकि ये प्लास्टिक मेड है। जबकि HMT ट्रैक्टर की बात करें तो आप इनके टायर को रिम से अलग कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि ट्रैक्टर को रियलिस्टिक बनाने की काफ़ी हद तक कोशिश की गई है। यहाँ पे एक गियर दिया गया है, और ट्रैक्टर के ऊपर की बात करें तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं इसके ऊपर ड्राइवर को भी बैठाया गया है। तो ट्रैक्टर काफ़ी हमें शानदार लगा। ये देखिए, और मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे कि इसका जो MRP है वो है 332, बट ये सेल के दौरान हमें मिला है सिर्फ 87 रुपीज़ का। तो जब भी आप इसे परचेज करें तो सेल के दौरान ही करें, ये आपको काफ़ी सस्ता मिलने वाला है। अगर आप ऑफलाइन लेने जाएंगे तो ऑफलाइन में हमेशा आपको ये महंगा ही मिलता है। तो यही था दोस्तों, थैंक यू।